और बड़ी खबर इस वक्त आपके सामने न्यूज 24 पर। कफ सिरप से मौत मामले में मध्य प्रदेश सरकार सख्त नजर आ रही है। मुख्यमंत्री मोहन यादव ने सख्त कार्रवाई के आदेश दिए। दोषियों को किसी भी कीमत पर बख्शा नहीं जाएगा। बच्चों का पूरा इलाज मध्य प्रदेश सरकार करवाएगी और मृतकों के परिजनों को 4 लाख के मुआवजे की घोषणा मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की तरफ से की गई है। और बड़ी खबर इस वक्त आपके सामने न्यूज 24 पर। कफ सिरप से मौत मामले में मध्य प्रदेश सरकार सख्त नजर आ रही है। मुख्यमंत्री मोहन यादव ने सख्त कार्रवाई के आदेश दिए। दोषियों को किसी भी कीमत पर बख्शा नहीं जाएगा। बच्चों का पूरा इलाज मध्य प्रदेश सरकार करवाएगी और मृतकों के परिजनों को 4 लाख के मुआवजे की घोषणा मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की तरफ से की गई है।